हेलो दोस्तों, जेसीआई के द्वारा टाइपिंग टेस्ट का एग्ज़ाम डेट 27 तारीख को है। मैं कुछ डेमो आपको दे रहा हूँ कैसे वहाँ ऑनलाइन ली जाएगी एग्ज़ाम। तो आपको सबसे पहले यहाँ जब बैठोगे तो यहाँ रोल नंबर आपको देनी है, पासवर्ड देनी है और जैसे ही आप क्लिक करते हो उसके बाद आपको कुछ ऐसा ही एक आपका प्रोफाइल खुलेगा जिसमें आपका रोल नंबर रहेगा, नाम रहेगा, डेट ऑफ बर्थ रहेगा और इसके बाद आप यहाँ कन्फर्म पर क्लिक करते हो। ये मैं ऑनलाइन आपको डेमो बता रहा हूँ। आप जब एग्ज़ाम सेंटर में जाओगे तो ऐसा ही आपके पास कुछ रहेंगे। तो आपको 2 मिनट का टाइम दिया जाएगा, मतलब डेमो के लिए। उसमें तो आपको ये डेमो का ही कुछ मैं बता दूँ, यही आपका डेमो रहेगा। तो आपको क्या करना है, 2 मिनट आप लोग टाइपिंग कर सकते हैं प्रैक्टिस। यहाँ स्टार्ट टाइपिंग पर क्लिक करता हूँ और मैं कुछ इन्फॉर्मेशन मैं बता देता हूँ। ये इंस्ट्रक्शन है, क्या क्या इसमें बता रहा है कि कीबोर्ड में क्या क्या फंक्शन ये जो नहीं रहेंगे। जैसे कि बता रहे ये एस्केप के जो नहीं रहेगा, ऑल फंक्शन जो रहेगा वो नहीं रहेगा, टैब ये सब जो है डिसेबल रहेंगे, इसमें कोई यूज आपका मतलब नहीं होने वाला है। और जैसा कि ऊपर दिया हुआ है कि आपको 10 मिनट जो है टाइपिंग की जाएगी, वो भी 400 वर्ड लिखनी है आपको और नेगेटिव जो है 5% है। डिलीट का ये ऑप्शन नहीं रहेगा, होम, एंड, पेज अप, पेज डाउन, ये सब एरो ये सब नहीं रहने वाले हैं। हाँ, जो मैं बता दिया हूँ। चलिए मैं यहाँ करता हूँ आई एम रेडी। तो मैं जैसे ही आई एम रेडी पे क्लिक करता हूँ तो ये मैं तो ऐसे कुछ आपका खुल जाएगा और आप टाइपिंग देना स्टार्ट कर देंगे। अब यहाँ आपको ऊपर में आपका फ़ोटो, रोल नंबर जो है दिया हुआ रहेगा और 10 मिनट के बाद ये अपने आप जो है सबमिट हो जाएगी। तो आज के लिए इतना ही। आप लोगों के पास सिर्फ 2 दिन बचा हुआ है।